मौसम की सूरत हाल जानिए। मुल्क में जाड़ा धूम मचाने को तैयार है। महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया, कहा कि पंजाब और शुमाली इलाकों पर मगरबी हवाओं का असर रहेगा। मूसलाधार बारिश का सिलसिला खत्म हो चुका। आज शाम से खुश्क मौसम और सर्द रहने का इम्कान है। बालाई पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों और शुमाली इलाकों में बारिश मुतवक्की है। 36 घंटों के अंदर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हो सकती है। पंजाब के बाज़ इलाकों में आज भी धुंध का राज रहेगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।